नमस्कार दोस्तों, और मीडिया अपडेट्स चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी हर्बल चाय के बारे में बताएंगे जो ठंड के मौसम में आपके संक्रमण से रक्षा करेगी। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने मीडिया अपडेट्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। और साथ में लगे हुए बेल आइकन को दबाना मत भूलना। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्दी या बारिश के मौसम में जुकाम और खांसी होना सामान्य बात है। मौसम ठंडा होने के कारण नमी होती है और संक्रमण फैलने का खतरा भी उतना ही होता है। ऐसे में आप भी अगर खांसी से परेशान हैं तो अलसी की चाय पीना आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। दोस्तों, अलसी की चाय, तो आइए जानते हैं कैसे बनती है अलसी की चाय और कैसे इसको पीना है और क्या फ़ायदा पहुंचाती है। अलसी की चाय बनाने के लिए आपको पिसी हुई अलसी या फिर इसका पाउडर प्रयोग करना होगा। यह चाय आपको खांसी की तकलीफ से निजात दिलाने में मदद करेगी। तो आइए जानते हैं अलसी की चाय बनाने के लिए हमें क्या क्या सामान चाहिए। अलसी की चाय बनाने के लिए जो हमें सामान चाहिए वो है 2 कप पानी, 1 चम्मच अलसी पाउडर, बाकी शहद या गुड़ या शक्कर चाहिए, आपके अपनी स्वाद अनुसार जो भी आपको चीज़ अच्छी लगती है वो ले सकते हैं। अब इसको बनाने की जो विधि है वो इस प्रकार है कि 2 कप पानी में 1 चम्मच अलसी पाउडर डालकर इस मिश्रण को धीमी आंच पर आपने पकाना है और इसे तब तक पकाते रहें जब तक कि पानी 1 कप न रह जाए। इसके बाद इसे नीचे उतार लें आंच से, और जब पानी थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसमें अपने स्वाद अनुसार शहद, गुड़ अथवा शक्कर डालकर मिला लें और फिर हल्का गुनगुना या फिर थोड़ा गर्म गर्म इसको पीना है आपने। इस चाय को पीने से सर्दी, खांसी, जुकाम या दमा की परेशानी झेल रहे व्यक्तियों को दोस्तों बहुत लाभ मिलता है। जिससे भी सर्दी में इस तरह की तकलीफें हों, वह बीमार व्यक्ति इस तरह की चाय का दिन में 2 से 3 बार सेवन करे तो उसको सर्दी, खांसी और जुकाम से निजात मिलेगी दोस्तों, और बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल मीडिया अपडेट्स को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।